देखें टीका लगा दिया बकरी। तो भाई अंडे नीचे रख दिए, अब इसका वेट को रखते हैं। इस तरी को इसमें मिक्स करना है, फिर इन्हें नहीं है 20 अल्हम्दुलिल्लाह से देखो इनको भी गंदम डाल दिए हुए देखो बकरी। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। तो उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से हो। तो आज की वीडियो करते हैं आगाज़। तो अभी सबसे पहले इनको डाल रहा है बाजरा। तो ये देख में बाजरा खाओ भाई, नो इशू भाई, ब्रश के बाजरा खाओ, कोई उल्टी बात ही नहीं करेगा तुमसे। तो यार अल्हम्दुलिल्लाह से इन सबको गंदम डाल दिया, लेकिन यार हमारी जो ये वाली बकरी है ना, इसके मालिक को बताना पड़ेगा। बकरी नहीं है, दिन ब दिन कमज़ोर होती जा रही है। सही है, पता नहीं इसको क्या ऐसी बीमारी है जो कमज़ोर होती जा रही है दिन ब दिन। एक होता है ना कि कोई दिन नहीं है, डेली चूज़े तुम लोग सही हो माशाल्लाह, दो 4 6 7 के साथ माशाल्लाह बिल्कुल एक्टिव है। दिन ब दिन कमज़ोर होती जा रही है, पता नहीं क्यों होती जा रही है। और जो बकरी के बच्चे हैं पता नहीं क्यों यार, ये देखें ये बकरी ये देखें बहुत कमज़ोर होती जा रही है। किसकी ओर से दिखाएंगे यार क्या ये अपनी बकरी देखो इसको क्या हुआ है। तो अल्हम्दुलिल्लाह से बाकी सारे नहीं है देखें खाने पीने में लगे। और आपको बैड न्यूज़ बताएं, हमारे साथ एक बहुत बुरा काम हो गया है। ये नए कबूतर नहीं थे, नए कबूतरों में से नहीं है 3 2 5 ये वे सही है। और ये पता नहीं किसने खोल दिया, किसी ने जायलाना बड़ी हरकत की है। 5 ये वे सही है, छठा एवा और नहीं है ना, छठा एवा 2 पानी खोला है। क्यों आज पानी मारते हैं, आज नहीं है, थोड़ा सा नहीं है, मक्खियाँ ज़्यादा हो रही है ना। हमारे एक बकरी की आँख थोड़ी सी ख़राब है और जिसका पराया बकरा नहीं है उसकी, तो मक्खियों को थोड़ा भगाते हैं, पूरी जगह को गीला करते हैं, फिर मिलते हैं आपसे। देखें लूसन भी इन लोगों ने इसलिए पूरा नहीं खाया क्योंकि 2 ने तो खाया ही नहीं, और वो नए वाले कबूतर भी ढूंढने। अल्हम्दुलिल्लाह भाई पूरी जगह को पानी मार दिया, लेकिन मौसम ऐसा है ना कि दिल कर रहा, दिल नहीं मतलब दिल बोल रहा है कि बारिश होगी, लेकिन अब नो डाउट पता नहीं हो गई तो फिर हमारा नुकसान होगा। क्यों मैंने ज़्यादा गीला कर दिया, आज इतना नहीं किया लेकिन कर दिया गीला। यार थोड़ा सा पानी उठाते हैं, चूजे के बच्चों के लिए लेके चलते हैं, वो बेचारों को पानी नहीं पिलाया। मोनी ने पानी पी लिया, 20 की बारी है, ये पी रही है। देखें इसको थोड़ा सा नज़ला है लेकिन इस वजह से कम पी रही है। बाकी 20 को लेके चलते हैं चूज़ों के पास। देखें सारे देखें पानी में कैसे देखें बस जमा दिए। देखें फिर थोड़ा बहुत पानी पी ले, फिर इनसे पानी हटाता हूँ। ज़्यादा पानी पियेंगे ना फिर ये लोग सुस्त हो जाएंगे तो फिर ये मर जाएंगे। इनको इस दफ़ा मारना नहीं है, इतना बहुत है आप उठा लेते हैं या फेंक ही देते हैं। ये लो भाई बस इतना कम कर दिया पानी। अब इसको उसमें रखते हैं, ये चले इनकी हो गई बाय बाय टाटा। और पानी अभी बंद करते हैं। पानी ये देखें सारों ने रश में जमाया हुआ है, ये जो जमाया नहीं है अभी सारे नहीं, इसके अंदर कूद पड़ेंगे, उस पानी को गंदा कर देंगे और पानी बंद हो गया। देखें अभी अभी इंजेक्शन बिल्कुल फुल किए और अभी इस बकरी को लगाने वाले हैं। सही है, इसको नज़ला हो रहा है तो अभी इसको मोबाइल बंद करते हैं और लगाते हैं ताकि हिले तो टीका इसको लगे ना। देखें टीका लगा दिया बकरी को माशाल्लाह से। अभी इसका थोड़ी देर में रिजल्ट आ जाएगा, इसका नज़ला मज़ला हल्का हो जाएगा और दूसरा टीका भी लगाएंगे। इस टीके को भी फेंक दें। चलें जो सेफ चीज़ थी अंदर आ गई, जो गलत काम था टीका जो था वो बाहर चला गया। अभी एक दूसरे चूज़े का बच्चा बोल रहा हूँ, बकरी का बच्चा है, उसको भी नज़ला हो रहा है। तो नीचे जो देखनी भाई उसे भी लगाते हैं, उसके लिए उसको थोड़ा सा लगाएंगे, उसके लिए भी टीका लाएँ। और तो टीका भी ऐसे देते हैं कि एक बार इस्तेमाल होता है, लेकिन अच्छा भी है कि एक बार इस्तेमाल होता है, जासीम ख़त्म। मुर्गियाँ नहीं हैं यार, ज़्यादा हो भी हैं। सही है, क्या हो गया, लग गई मेरे को यार तो इधर। हाँ ये उड़ने वाला है। सही है, इसको यहाँ रखते हैं, बाकी नहीं है। अंडे उठाते हैं यार, अभी अंडे नहीं उठाएंगे हिसाब से, तो अंडे उठाते हैं 1 2 3, ये टूट ना जाए, 3 4 5 6 और बाकी 7 8 9 10 11। सही है, ये अंडे बिल्कुल सही है। और ये जो मुर्गी चीख रही है ना, इसको अंडा आया हुआ है, लेकिन मैं इसके लिए पहले कवेट सही करूँगा ताकि नहीं है ये इधर आ गया, ये वाला कवेट इधर रखेंगे, इससे पहले अंडे नीचे करते हैं। तो भाई अंडे नीचे रख दिए, अब इस कवेट को रखते हैं इस तरफ। और सब कबूतरों को जो नए वाले ना उनको बंद करके लाते हैं। ये जैसे 2 यहाँ है ना, बाकी एक ये और बाकी औरों को पकड़ के लाते हैं, जोड़ नहीं सकते। अब मेरे पास कुछ ख़राब अंडे पड़े हैं। सही है, जो काफ़ी दिनों से मतलब कि मैं चाह रहा था कि क्लुक अंडे हैं, देखिए धूप में कैसे बकरी और कबूतर एक साथ बैठे हैं, तो मैं चाह रहा था अंडे सारे तोड़ दें
तो सब अंडों एक साथ फेंकते हैं। ये लो, सारे गए। इनका भी कोई पत्ता उठाते हैं, मार के तोड़ते हैं। कौवा भी आ गया, कौवा भी अंडे खाने आया। लेकिन मैं एक बात बता से कहाँ गए, ये देखें 3 कबूतर ये रे, और नहीं है 3 उधर बंद है, 5 हो गए। और कहाँ गए, 5 हो गए यार ये तो। बाकी ये 2 वो 8 पूरे सही है भाई, कोई मसले वाली बात नहीं है। माशाल्लाह कबूतर साहब है पूरे। तो यार अब बस नहीं है, थोड़ा सा पानी मारते जगह को, सही है। बकरी वाले खाना खाए इस वजह से मैं उनको पानी नहीं मार रहा हूँ, लेकिन थोड़ा सा पानी मारना पड़ेगा। अब अभी पानी मारने लगे हैं। क्यों, आज गर्मी पता नहीं अचानक ऐसी तेज़ हो गई है ना, तपती गर्मी है। दूसरी बात मक्खियों का मौसम आ गया है, तो हर चीज़ पर मक्खियाँ बैठ रही हैं। तो पानी वानी मारते हैं, कुछ मक्खियाँ भागेंगी तो नहीं, खैर और आएंगी, लेकिन ये कि पानी मारना है, गर्मी ज़्यादा है। कुछ जगह पानी मारते हैं फिर मिलते हैं। सबको जगह पानी मार दिया, सही है। लूसन अब गीला हो गया ना, अब ये लोग नहीं खाएंगे, तो अब ये इनको पानी पिलाते हैं। देखें बकरियाँ मक्खियाँ सब पानी पीने आ रही है। आखिरी रह गई, ये तुम भी आ जाए। देखें डर डर के आ रही है, पानी ना मार दे। ये मैं पानी नहीं मारूंगा, ये देखें। तो यार अभी फाइनली वापस से फार्म में आए, सही है। तो यार कल व्लॉग इसलिए पूरा नहीं कर पाए ना, तो हमें गए हुए थे, तो डॉक्टर ने हमें यही बताया, इसको बकरी को लेके गए थे, तो डॉक्टर ने बताया कि यार तुम्हारी बकरी तो ठीक हो जाएगी, लेकिन ये फिर वापस बीमार हो जाएगी। उसकी खास वजह है ना कि तुमने ये बाकी परिंदे हैं ना, इनकी वजह से बीमारी फैलती है। ये पर हो गए इनके जुएँ हो गए, इनकी वजह से। बकरी नहीं है, बकरी को रखना अलग होता है, सेपरेट इनके लिए। तो अभी देखेंगे यार, सारी मुर्गियों को टाइम टू टाइम खोला करेंगे, इन बकरियों को कहीं और शिफ्ट करते हैं। इनके जो बाथरूम में इन 2 को शिफ्ट करेंगे। बाकी अपने जो शीप वगैरह हैं, ये तो इनके साथ नहीं सर्वाइव कर लेते हैं। बाकी बकरियों को इन दोनों को बंद किया करेंगे। और ये बड़ी बकरी एक सफ़ेद वाली, एक छोटी, इन दोनों को ये डिलीज हुई है। तो अभी इसको वापस लेके चलते हैं डॉक्टर के पास और उसको दिखाते हैं कि यार इसके कोई हमें टीका अच्छा सा बताया। कल हम टीके लाए थे, लेकिन वो किसी काम के ही नहीं है। देख रहे हैं, बस अब बकरी उठाते हैं। बाइक चलाने वाला कोई नहीं था, तो उसको मैं लेके आए हूँ, सही है। तब बस बकरी उठाते हैं, लेके चलते हैं डॉक्टर के। तो भाई अभी डॉक्टर से होके आए, लूसन रखते हैं, फिर आपको बताते हैं। तो यार अभी वापस से आ गए, सही है। डॉक्टर से होकर, डॉक्टर साहब ने नहीं है एक टीका लगाया, और मेरे को भी टीका लगा दिया, ये वो टीका। तो ये बकरी अभी खा पी भी, इसको 2 टीके लगाए। उसने बोला 10 की दवाइयाँ दी है इसमें, और टीके 2 दिए, वो भी लगाने। और बकरी का बच्चा जो है उसे भी 10 की दवाइयाँ पिलाते हैं। देखें कि जिसको इमोशन है। तो यार क्या बोले, बड़ा महंगाई चल रही है। आज मैंने 1000 रुपये मैंने जमा करने थे, मैंने पिकनिक पे जाना था, और ये 1000 रुपये भी यहाँ खर्चा हो गए। चले खैर, अगर ये बच जाती है तो फिर मसला नहीं है, 1000 रुपये आ जाएंगे मेरे पास। तो अभी इसको दवाई पिलाते हैं। तो इस दवाई को पहले बनाना है यार, दवाई को उसमें मिक्स करना है, फिर इन्हें नहीं है 20 सीसी बकरी को पिलाना है। तो अभी पिलाते हैं, ऐसे मिक्स करते हैं पहले। दवाई ये मिक्स कर लिए, सही है। अब नहीं है, उसको शीशे में सिरिंज में डालते हैं, और 20 5 सीसी का टीका है, तो 5 करके 4 दफ़ा पिलानी है। तो बस अभी पिलाते हैं, इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा यार। खा पी तो अभी भी है, और थोड़ी सी एक्टिव भी हो गई है, तो बस अभी पिलाते हैं। अल्लाह भाई उसे ही पिला दिया, इसको भी पिला दिया, सही है। हाथ थोड़े से गंदे हो गए, लेकिन हाथों की खैर है। तो इंशाल्लाह 100 वैक्स ये पहले भी हमने पिलाया था, इससे बेहतर हो गया था। देखना टीका गंदा हो गया पूरा। तो बस अब इस दवाइयों को संभाल के रखते हैं, और शाम तक इस बकरी का रिज़ल्ट देखते हैं, और कल तक शाम को फिर टीके लगाने, और कल तक फिर प्रॉपर रिज़ल्ट देखते हैं कि क्या रिज़ल्ट आता है। और रिज़ल्ट अगर सही आया तो फिर डॉक्टर के पास नहीं ले जाएंगे, वरना तो फिर लेके चलेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह से देखो, इनको भी गंदम डाल दिया हुए। देखें बकरी माशाल्लाह थोड़ी बहुत सेट हो गई है, और इनको भी सबको डाल दिया। देखें कबूतर को मैंने सारे खोल दिया, कुछ यहाँ है, कुछ यहाँ है, और कुछ ये खुड्डे के अंदर ये देख में खा रहे हैं। तो माशाल्लाह सारे सेट हैं। इनमें से एक ऐसा कबूतर है जो नहीं है, जिसकी दुम कटी हुई है, वो ये रहा। और एक दूसरा भी था, वो बच्चा, वो पता नहीं कहाँ गया यार, वो भी यहीं होगा। तो यार अभी नहीं है, पानी मारते हैं, गर्मी ज़्यादा हो गई, इनको मैंने पानी नहीं पिलाया तो पानी मारते। तो यार ये देखो, ये पानी का पाइप पकड़ा है, लोग पानी पी रहे हैं सब माशाल्लाह से। देखें फुल एंड करके। और जो बकरी हमारे चुटकी है ना, वो अंदर है, उनको पता नहीं है कि पानी मारना ख़त्म कर दिया मैंने। तो यार बस अभी अल्हम्दुलिल्लाह सारा काम तो हो गया है माशाल्लाह से। तो इस व्लॉग को फुल स्टॉप मारते हैं। नेक्स्ट व्लॉग आपने स्किप नहीं करना, नेक्स्ट व्लॉग में काफ़ी इंटरेस्टिंग काम होने वाले हैं, 2 सही है, तो वो आपने मिस नहीं करना। अभी से हिंट दे देता हूँ, शायद ये दरवाज़ा हम बनाएं, और फार्म का कलर सीधा करें, और क्या करना था, और ये कबूतरों का जो हाउस है ना, इसको कहीं रेनोवेट करें। तो यार मिस नहीं करना आपने, बड़ा इंटरेस्टिंग होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। आप